ओके जी, तो इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करेंगे रैम जो कि हम अपने सिस्टम में यूज़ कर रहे हैं। ये 32 GB की किट है फ्रॉम कॉर्सेर और वेंजेंस RGB प्रो है ये, और इसमें 16 GB की दो रैम्स हमें मिल जाएंगी और स्पीड ये 3200 मेगाहर्ट्ज़ की है। तो क्विकली इसको अनबॉक्स करते हैं। ठीक, ये हमारे पास रैम की किट निकल आई है। ओके जी, so here we have our RAM. देख सकते हैं आप वेंजेंस RGB प्रो के लोगो के साथ है ये। तो अब अगली वीडियो में हम क्विकली इस रैम को अपने मदरबोर्ड पे इंस्टॉल करके देखते हैं।